बहुत समय पहले सुंदरवन में चूचू कौवा अपनी पत्नी टुनटुनी के साथ रहता था। दोनों पति पत्नी में बहुत प्यार था। टुनटुनी पहली बार माँ बनने वाली थी। चूचू अपनी पत्नी को दुनिया की हर खुशी देना चाहता था। जब से चूचू को ये पता चला था कि टुनटुनी अंडे देने वाली है, वो बहुत खुश था। एक दिन वो ऑफिस जाते समय टुनटुनी से कहता है, मेरी प्यारी पत्नी जी, मैंने घर का सारा काम कर दिया है। तुम्हें किसी काम को करने की कोई जरूरत नहीं। भोजन मैं तुम्हारे पास ही रख कर जा रहा हूँ, समय पर खा लेना। तुम्हारे अंदर नन्ही सी जान पल रही है, उसका तुम्हें खास ख्याल रखना होगा। अब मैं ऑफिस के लिए निकल रहा हूँ, तुम अपना ध्यान रखना। इतना कहकर चूचू ऑफिस चला जाता है। शाम को जब वो वापस घर लौटता है तो देखता है टुनटुनी किचन में है। अरे, आप आ गए। मैं अभी आपके लिए चाय बनाने ही वाली थी। आप बाहर बैठिए, मैं आपके लिए चाय बनाकर लाती हूँ। टुनटुनी, मैंने तुमसे कितनी बार कहा है कि तुम्हें घर का कोई भी काम नहीं करना है। मैं घर और बाहर दोनों का काम संभाल लूंगा। चूचू जी, घर और ऑफिस दोनों का काम आप अकेले करेंगे तो आप बीमार पड़ जाएंगे। आपको तो पता है आपका बॉस कितना खड़ूस है। कोई ना कोई मौका ढूंढते रहता है जिससे वो आपको नौकरी से निकाल सके। मेरी बात मानो तो मेरी छोटी बहन चिंकी को यहाँ लेकर आओ। घर का काम काज वो कर लेगी और मेरी भी देखभाल कर लेगी। ये तुमने बहुत अच्छी बात कही, लेकिन तुम्हारी माँ इसके लिए तैयार होंगी? माँ की तुम चिंता मत करो, मैंने माँ से अभी बात की है। वो चिंकी को भेजने के लिए राजी हैं। तुम कल सवेरे ही चिंकी को लाने के लिए चले जाना। अगले दिन चूचू अपनी साली चिंकी को लेकर घर आ रहा होता है। चिंकी धीरे धीरे उड़ रही थी। उसकी चाल देखकर चूचू कहता है, अरे साली साहिबा, अगर इस तरह आप धीरे धीरे उड़ेंगी तो घर पहुंचने में रात हो जाएगी और आपकी दीदी परेशान होंगी। जीजा जी, मुझे भूख लगी है, पहले मुझे कुछ खिलाइए, तभी मेरे शरीर में ताकत आएगी। वो देखिए, वहाँ आइसक्रीम बिक रही है, जाइए और जाकर मेरे लिए आइसक्रीम खरीद कर लाइए। आप बहुत मजाकिया हैं साली साहिबा, इतनी सर्दी में आइसक्रीम कौन खाता है? लेकिन मुझे तो आइसक्रीम खाना है। चूचू अपनी साली को आइसक्रीम खरीद कर देता है। इस तरह रास्ते भर चिंकी नखरे दिखाती रहती है। जैसे ही वो अपनी बहन के घर पहुंचती है, वो टुनटुनी के आलीशान घर को देखकर दंग रह जाती है और मन ही मन सोचने लगती है, काश उस दिन मेरी परीक्षा नहीं होती तो दीदी की जगह मेरी शादी इस घर में हुई होती तो मैं इस घर की रानी होती। अरे चिंकी, तू कहाँ खो गई? तेरे जीजा जी ने रास्ते में तुझे कुछ खिलाया पिलाया है या नहीं, या तुझे भूखा लेकर आ रहे हैं? फिर चिंकी अपनी बहन को रास्ते की सारी बात बताती है। अगले दिन से चिंकी घर का सारा काम संभाल लेती है। उधर टुनटुनी दिन भर कमरे के अंदर पड़ी रहती और चिंकी काम के बहाने चूचू के आसपास हर समय डोलती रहती। धीरे धीरे चूचू और चिंकी दोनों एक दूसरे को पसंद करने लगते हैं। एक दिन जब चिंकी और चूचू कमरे में थे, तभी टुनटुनी वहां आ जाती है। वो दोनों उस समय आपस में प्यार भरी बातें कर रहे थे। चूचू जी, मुझे आपसे ये उम्मीद नहीं थी। आप तो मेरे पति हैं, आपने मुझे धोखा दिया है। और चिंकी, तूने मेरे पति को मुझसे छीनना चाहा। चली जा तू मेरे घर से, मुझे तेरी कोई जरूरत नहीं। मैं अपना काम खुद कर लूंगी। चिंकी अपने किए पर शर्मिंदा थी। वो उसी समय अपनी बहन का घर छोड़कर अपनी माँ के घर चली जाती है। चिंकी के जाने के बाद टुनटुनी अपने पति को समझाती है और फिर दोनों पति पत्नी खुशी खुशी रहने लगते हैं। एक घने जंगल में कई पक्षी रहा करते थे। उसी जंगल में टूनी और टुनटुनी नाम की दो बहनें रहा करती थीं। कुछ दिनों पहले उनकी माँ रंगीली तोती को उस जंगल के मुखिया ने चोरी का आरोप लगाकर मरवा दिया था। अब वो मुखिया उन दोनों मासूम बहनों के पीछे पड़ा था। टूनी और टुनटुनी दोनों बहनें बहुत डरी हुई थीं। एक दिन टूनी अपनी बहन टुनटुनी से कहती है, टुनटुनी दीदी, क्या वो जालिम मुखिया हमें भी मार डालेगा?
मुझे तो घर से बाहर निकलने में बहुत डर लग रहा है। माँ को तो उसने मार डाला। क्या माँ ने सचमुच उस मुखिया के घर चोरी की थी? नहीं टूनी, हमारी माँ चोरी नहीं कर सकती। वो तो हमें शिक्षा देती थी कि चोरी नहीं करना चाहिए। फिर माँ चोरी कैसे कर सकती है? जरूर उस मुखिया के घर किसी और ने चोरी करके हमारी माँ पर इल्जाम लगा दिया होगा। दीदी, कई दिनों से हम घर में छिपकर बैठे हैं। जो भी घर में माँ ने भोजन इकट्ठा किया था वो खत्म हो चला है। अब तो हमें घर से बाहर निकलना ही होगा, नहीं तो हम भूखे मर जाएंगे। हाँ मेरी बहन, यही बात तो मैं भी सोच रही हूँ, लेकिन हम कर क्या सकते हैं? हमें तो रिस्क लेना ही होगा। हम दोनों कल सुबह जल्दी ही भोजन लेने चलेंगे, पर तू एक बात का ध्यान रखना, रास्ते में कोई पक्षी मिले तो उससे तू बातें करने मत लगना। हम जल्दी से जाएंगे और भोजन लेकर जल्दी घर वापस आ जाएंगे। अगली सुबह दोनों बहनें जैसे ही घर से भोजन की तलाश में बाहर निकलती हैं, कालू कौवा और उसका दोस्त उन्हें पकड़ लेते हैं। ये रही दोनों बहनें, चलो इन दोनों को लेकर मुखिया जी के पास चलता हूँ। मुखिया जी हमें अच्छा इनाम देंगे, फिर हम इनाम के पैसों से पार्टी करेंगे। नहीं नहीं कालू अंकल, हमें छोड़ दो। हमने आपका क्या बिगाड़ा है? चुप हो जाओ तुम दोनों। तुम्हारी माँ ने चोरी करके बहुत बड़ा अपराध किया है। इस जंगल में तुम दोनों उस अपराधी की बेटियां हो। इस जंगल में तुम जैसे अपराधियों का कोई काम नहीं। कालू कौवा और उसका दोस्त दोनों बहनों को लेकर मुखिया के पास पहुंचते हैं। मुखिया जी, ये रही उस चोरनी की बेटियां। इन दोनों को पकड़कर तुमने बहुत अच्छा काम किया है कालू। तुम ऐसा करो, इन दोनों को ले जाकर जान से मारकर फेंक दो, फिर आकर अपना इनाम ले जाओ। दोनों बहनें रो रही थीं, लेकिन किसी को उन पर दया नहीं आ रही थी। कालू उन्हें मारने के लिए ले जाने लगता है। तभी कालू के हाथों से दोनों बहनें छूट जाती हैं। टूनी, जल्दी भाग, नहीं तो ये जालिम हमें फिर से पकड़कर माँ की तरह मार डालेंगे। दोनों बहनें अपनी पूरी ताकत लगाकर आकाश में उड़ जाती हैं और उड़ते उड़ते एक सुनसान जंगल में पहुंचती हैं, जहां चारों तरफ ऊंचे ऊंचे बांस के पेड़ थे। दीदी, मैं बहुत थक चुकी हूँ, अब मुझसे और नहीं उड़ा जाता। थकी तो मैं भी हूँ टोनी, चल इसी जंगल में बैठकर थोड़ा समय गुजारते हैं, फिर आगे की उड़ान भरेंगे। ऐसा सोचकर दोनों बहनें बैठकर आराम करने लगती हैं। धीरे धीरे दोपहर हो जाती है और फिर शाम। दीदी, टुनटुनी दीदी, उठो, देखो शाम हो रही है। अगर हम लोग इस तरह यहाँ बैठे रहेंगे तो रात में कोई जानवर आके हमें खा जाएगा। टूनी, आगे उड़ने की मेरे अंदर बिल्कुल भी हिम्मत नहीं। तू थोड़ी देर रुक, मैं कुछ सोचती हूँ। टुनटुनी थोड़ी देर सोचती है, फिर टूनी से कहती है, टूनी, चल हम लोग मिलकर बांस को इकट्ठा करते हैं और उससे अपना एक घर बनाते हैं। वैसे भी उस मुखिया की पहुंच से हम लोग काफी दूर आ चुके हैं, यहाँ हमें कोई भी नहीं पकड़ सकता। दोनों बहनें बांस से अपना एक प्यारा सा घर बनाती हैं। इस तरह दोनों बहनें उस बांस के घर में खुशी खुशी अपनी जिंदगी बिताने लगती हैं। विलासपुर के जंगल में टुनटुनी चिड़िया अपनी सास रंगीली कौवी के साथ रहती थी। उसका पति जमींदार के खेत में मजदूरी करता था। एक दिन रंगीली कौवी अपने बेटे सोनू से कहती है, बेटा, तेरी पत्नी माँ बनने वाली है, घर खर्च बढ़ जाएगा। जमींदार तुझे मजदूरी बहुत कम देता है, तू शहर चला जा और कोई काम ढूंढ ले। माँ जी ठीक कह रही हैं जी, आपको अब ज्यादा कमाने के लिए सोचना ही पड़ेगा। ठीक है, अगर तुम लोगों का यही विचार है तो मैं कल ही शहर जाकर कोई काम ढूंढता हूँ।
अगले दिन सोनू पैसे कमाने के लिए शहर चला जाता है। धीरे धीरे समय गुजरने लगता है। एक दिन टुनटुनी अपनी सास से कहती है, माँ जी, कई दिन हो गए, सोनू जी का अभी तक कोई फोन नहीं आया। आप शहर जाकर पता करिए, उन्हें कुछ हुआ तो नहीं। अगले दिन रंगीली कौवी शहर अपने बेटे को देखने के लिए जाती है। सोनू, अरे ओ सोनू, क्या बात है बेटा, तूने घर पर एक फोन नहीं किया। तू ठीक तो है ना? हाँ माँ, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। इससे मिलो, ये तुम्हारी नई बहू है। अरे करम चले, ये तूने क्या किया?